अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कराची बर्ड्स एंड एनिमल लवर्स। फ्रेंड्स, ये आज हम आए हुए हैं रफ़ीक भाई के सेटअप पे। ये बकरे प्योर गुलाबी बकरे हैं। ये फ़ोर सेल नहीं है, ये सिर्फ हमने आपको शौक चेक कराने के लिए वीडियो बनाई है हमने आपको। माशाल्लाह इनके पास बड़े खूबसूरत नस्ली बच्चे हैं मौजूद। ये सिर्फ शौक़ करते हैं, हम इनका शौक़ दिखा रहे हैं सिर्फ आप लोगों को। और आप लोगों को मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और हमें बताएं कमेंट बॉक्स में आप क्या